साउंड इज अ वही फिर से फॉर्म ऑफ एनर्जी which gives us sensation of hearing, which gives us sensation of hearing, HEARING, hearing. देखे फिर लिखिएगा सेंसेशन ऑफ हियरिंग। फिर लिखा साउंड एक कौन सा वेव है? वेव के हिसाब से देखा जाए तो ट्रांसवर्स की लॉन्गिट्यूडनल लिखा जाए। साउंड इज ए लॉन्गिट्यूडनल वेव, साउंड इज ए लॉन्गिट्यूडनल वेव because during the propagation of sound, during the propagation of sound, propagation of sound, during the propagation of sound, okay, particle vibrates along the, particle vibrates along the direction of, direction of wave, along the direction of wave। फिर लिखिएगा it is also a mechanical, it is also a mechanical wave, it is also a mechanical wave because it is also a mechanical wave because the wave require a material medium, a wave require material medium for its propagation, material medium for its propagation। हो गया? ओके लिखे? फिर लिखिएगा इसमें how sound propagates, how sound propagates in air, कैसे साउंड प्रोपेगेट करता है एयर में। तो इसको हम पहले लिखवाने से पहले समझाने की कोशिश करेंगे, देखते हैं तुम कितना समझते हो। तो कैसे साउंड प्रोपेगेट करता है एयर में, उसके लिए सबसे पहले हम एग्जांपल देते हैं किसका, ट्यूनिंग फॉर्क का। ट्यूनिंग फॉर्क देखे हो? ट्यूनिंग फॉर्क, हाँ ट्यूनिंग फॉर्क देखे हो? उसके पास दो पार्ट होता है, एक होता है प्रॉन्ग्स, प्रॉन्ग्स, एक होता है स्टेम। इसको जब किसी सॉफ्ट पेडल पे पटकते हैं तो इसमें क्या होता है, वाइब्रेशन होता है, ठीक है ना। अब इसी वाइब्रेशन के हिसाब से हमको समझाता है, हमको समझाना है कि कैसे साउंड जो है वो प्रोपेगेट करता है, ठीक है।